दोस्तों आप सभी का स्वागत है फिर से हमारे चैनल शैलेश द ईटर में। मेरा नाम शैलेश कुमार। आज का चैनल में दोस्तों मैं और हमारे फ्रेंड खाने वाले हैं खीर, वो भी दोस्तों 10 कटोरी है दोस्तों। तो मैं अभी मार्केट से सब सामान लेके आया हूँ दोस्तों। 1 kg मैंने दूध लेकर आया हूँ। ये 250 ग्राम चीनी हो गया। ये दोस्तों 200 ग्राम मैंने चावल लिया, लेकिन 200 ग्राम बहुत ज़्यादा हो गया, मैं इसे कम ही दूंगा। और मैं पचमेवा ले लिया हूँ दोस्तों। इसमें आप देख सकते हैं सारा मिक्स है दोस्तों। काजू भी हो गया, किशमिश भी हो गया और छुहारा भी हो गया दोस्तों। और मैं छोटा सा इलायची लिया हूँ, 5 रुपये में दिया है दोस्तों। तो चलिए मैं इस चैलेंज को स्टार्ट करने वाला हूँ। पहले मैं आज खीर बनाता हूँ, इसके बाद मैं ईटिंग चैलेंज करूँगा। तो स्टार्ट करते हैं दोस्तों। हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है फिर से हमारे चैनल शैलेश द ईटर में। मेरा नाम शैलेश कुमार और मेरा नाम मोनू कुमार। चलिए दोस्तों, आज का ईटिंग चैनल तो आपको मालूम ही होगा, पहले मैं आपको बता चुका हूँ। 5 प्लेट हमारे पास खीर है और 5 प्लेट हमारे मुन्नू जी के पास है दोस्तों। तो देखिए आज का चैलेंज में विजेता कौन बनते हैं और किनको हार्ड पनिशमेंट मिलता है। तो आज का पनिशमेंट भी आपको बता देता हूँ दोस्तों। आज का पनिशमेंट आप देख सकते हैं क्या है, आपको मैं इन में बताऊंगा। और पनिशमेंट किस तरह दिया जाएगा दोस्तों, ये भी मैं आपको इन में बताऊंगा, इसीलिए आप वीडियो मेरे पूरे देखें। तो चलिए इस चैलेंज को स्टार्ट करते हैं। मुन्नू जी का टाइम यहाँ पर सेट है और मेरा टाइम दोस्तों यहाँ पर सेट है। तो मुन्नू जी स्टार्ट करो चैलेंज जी। एकदम खाने के लिए रेडी हैं? हाँ एकदम। सुबह खाना खाए या नहीं? नहीं अभी तक तो। चलिए दोस्तों, हम दोनों भी भूखा ही हैं, भूखा शेर के जैसा खाने वाला हूँ हम दोनों। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। और दोस्तों चम्मच से ही खाना है, हाथ नहीं लगाना है। तो स्टार्ट करते हैं। 1 2 3। पूरा खा गया यार, बचा हुआ है अभी। हाथ नहीं लगाना है इसमें। तेरा कम था यार क्या? नहीं यार बराबर था। नहीं तुम लगता है कम लिया था। खीर तो बहुत अच्छा है, एकदम सुपर था यार। तो चलिए दोस्तों क्या करें यार,
अब पनिशमेंट शैलेश जी को मिलने वाला है। कोई बात नहीं यार, और पनिशमेंट के रूप में क्या है वो आप देख रहे हैं। अब देख ही किस रहे तरह होंगे। से पनिशमेंट मिलेगा वो आप लोग के सामने दिखाया जाएगा दोस्तों। तो चलिए, आज मैं हार चुका हूँ, कोई बात नहीं है, मैं नेक्स्ट ट्राई करूँगा यार हराने के लिए। तो पनिशमेंट तैयार किया जाए। तो दोस्तों मैं सारा कचरा हटा देता हूँ, इसके बाद पनिशमेंट का मैं तैयारी करूँगा। चलिए हम लोग ये सब हटाते हैं। दोस्तों अभी हम हमारे मुन्नू जी पनिशमेंट तैयार कर रहे हैं। दोस्तों आप देख सकते हैं, मैंने एक छोटा सा कद्दू का टुकड़ा लिया हूँ दोस्तों, और ये हमारे मुन्नू जी रेडी करने वाले हैं। इस पर क्या मिलाएंगे? टॉप टेस्ट टमाटो सॉस मिलाने वाले हैं मुन्नू जी। देखिए दोस्तों, हमारे मुन्नू जी किस तरह हमें आज पनिशमेंट दे रहे हैं, क्या बना रहे हैं और क्या इसमें मिक्स करेंगे। आप देखिए आज का पनिशमेंट क्या बना रहे हैं मुन्नू जी। सैंडविच क्या? देखिए हमें तो वही लग रहा है, सोच भी वही रहे हैं कि सैंडविच ही बनाया जाए। जियो हमारे मुन्नू जी, गजब क्या आप बना रहे हैं सैंडविच। ये तो खाने में यार खीर से भी ज़्यादा मज़ा आने वाला है। कैसे कैसे हमारे मुन्नू जी पनिशमेंट सोचते हैं, आप देख सकते हैं दोस्तों। ओह सो नाइस। चलिए हमारे मुन्नू जी तो पनिशमेंट रेडी कर दिए हैं। देख सकते हैं दोस्तों, काफी अच्छी तरह से मैंने इस पनिशमेंट के लिए लग रहा है दोस्तों सैंडविच है। हमारे मुन्नू जी देखिए सॉस डाल दिए हैं दोस्तों। सॉस डालने से हमें लौकी खाने में थोड़ा इजी हो जाएगा। तो चलिए पनिशमेंट पूरा करते हैं हमारे मुन्नू जी। रेडी करूँ? चलिए दोस्तों हम अपना पनिशमेंट रेडी करते हैं और बताइएगा जरूर कि कितना टेस्टी है। चलिए दोस्तों हम अपना पनिशमेंट स्टार्ट करते हैं। ओह सो टमाटो सॉस देने से यार थोड़ा मेरा पनिशमेंट इजी कर दिए हैं मुन्नू जी। इसके लिए मैं मुन्नू जी को बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहता हूँ आपको मुन्नू जी। नहीं, हमसे तो नहीं होता। चलिए ये लास्ट बचा है, इसके भी खत्म ही कर दूं। और सॉस डाल दो। नहीं कोई बात नहीं, बहुत सारा डाल दिया। देख सकते हैं दोस्त कितना अच्छा इसे लग रहा है। इसकी आंखों से और इसके चेहरे से पता चल रहा है, भले ही ये ना बताए।
चलिए दोस्तों, आज का मैं प्रेजेंटेशन पूरा कर दिया हूँ। आज का ये वीडियो आप सभी को कैसा लगा दोस्तों, जरूर लाइक करिएगा जरूर और कमेंट करना मत भूलिएगा दोस्तों। तो आज के लिए बस इतना ही। इसके बाद नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं दोस्तों। ऑल द बेस्ट।